बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनम और आप देख रहे हैं अनम होम रेमेडी। दोस्तों, इसके मुतालिक बहुत ही रिक्वेस्ट आई थी कि इस टॉपिक पे वीडियो बताएं कि जो हड्डियों से टक टक या कट कट की आवाज़ आती है या हड्डियों के चटकने की आवाज़ आती है, ये क्या है, ये क्यों होता है और इसके असबाब क्या है और इसको किस तरह से दूर किया जा सकता है। इन तमाम चीज़ों का सोल्यूशन आपके साथ शेयर करूंगी। कुछ हेल्दी डाइट टिप्स भी शेयर करूंगी और कुछ रेमेडीज़ शेयर करूंगी। अगर आप लोगों के साथ या आप में किसी भी फैमिली मेम्बर के साथ ये प्रॉब्लम है कि आपकी हड्डियों से आवाज़ आती है तो इस वीडियो को लाजमन एंड तक देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए, ये टॉपिक पसंद आए तो लाइक थम्स अप ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। ख़वातीनो हज़रात, हड्डियों से टक टक की आवाज़ आना या कट कट की आवाज़ आना, इसको अगर मेडिकल लैंग्वेज में देखा जाए तो इससे क्रेपिटस कहा जाता है। ठीक है, क्रैकलिंग साउंड जो होती है जॉइंट की। अगर आप जवान हैं तो और ऐसी आवाज़ आ रही है तो इसका ये मतलब नहीं है आपको ओस्टियोआर्थराइटिस है या गठिया की प्रॉब्लम हो गई है, इस वजह से आपको आवाज़ आ रही है। अगर तो यंग एज में, जवानी में ये मसला होता है तो आपको बताऊं कि इसकी एक जो वजह है, सबब है, वो गैस का ज़्यादा बनना। अगर आपके गैस ज़्यादा बनती है, अगर आपकी हड्डियों में जो फ्यूल होता है उसमें हवा के बुलबुले बनने शुरू हो जाते हैं। जब वो बुलबुले फूट जाते हैं ना, जब वो फट जाते हैं तो टक टक की आवाज़ आती है। अगर आप यंग हैं, जवान हैं, तो इसकी रीज़न ये हो सकती है। इसलिए अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को, अपने निज़ाम इंतज़ाम को मजबूत बनाइए ताकि आपकी बॉडी में, हमारी बॉडी में जो गैस बन जाती है वो ना हो। ठीक है, इसके लिए ख़ास कर आप ये ध्यान रखो कि रात को आप सोने से पहले खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल ना करो। लेमन, ऑरेंज, कोई भी जो खट्टी चीज़ें खटास वाली होती हैं। और जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि आप पानी, आप खड़े होकर मत पीजिए। सुन्नत के मुताबिक पानी को बैठकर 3 सांस में पीजिए। और यकीन मानिए, खड़े होकर पानी पीने से भी बॉडी में गैस बनने लगती है तो ये प्रॉब्लम हो जाती है। आप इन 2 चीज़ों को, इन छोटी छोटी 2 टिप्स को अगर आप याद रख लोगे तो इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम नहीं होगी। और यंग एज में, जवानी में तो इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम आपको कभी भी नहीं होगी कि आपको ओस्टियोआर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो गई हो या गठिया का जो रोग हो गया हो। ठीक है, ये प्रॉब्लम ज़्यादातर 40 की एज के बाद शुरू होती है। अच्छा, अब बात करते हैं कि अगर आपकी उम्र 40 से अबव है तो आपको ये प्रॉब्लम हो गई है, तो तब इसका जो मेन रीज़न है वो गठिया हो सकता है, ओस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, या फिर यूरिक एसिड के बढ़ने की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। होता क्या है, जो हमारे जॉइंट्स होते हैं, जितने भी जोड़ हैं, चाहे वो घुटने के हों, हाथों के, बॉडी का जो भी जॉइंट हो ना, उनके उसमें कार्टिलेज होते हैं। ठीक है, और ये जो कार्टिलेज होते हैं ये जॉइंट्स को आपस में जो रगड़ खाने से ना बचाती है। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है या यूरिक एसिड ज़्यादा बढ़ जाता है ना, तो ये जो कार्टिलेज की लेयर होती है ना, जो हमारे जॉइंट्स में होती है, वो घिस जाती है कि इवन ख़त्म हो जाती है। और जब ये जो कार्टिलेज लेयर होती है ना, तो वो हड्डियों के अंदर जब ये लेयर ही ख़त्म हो जाती है तो हड्डियाँ आपस में रगड़ खाती हैं। तो उसकी वजह से ये टक टक या कट कट की आवाज़ आने लगती है, ये चटकने की आवाज़ आती है। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए तो जॉइंट में, जोड़ों में सूजन हो जाती है, चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। इसलिए जब भी आपको ये प्रॉब्लम शुरू हो, फ़ौरन इसका ट्रीटमेंट आप लाजमन करें। ठीक है, सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो यही है कि आपने अपनी बॉडी में गैस को नहीं होने देना, तेज़ाबियत गैस नहीं होने देनी। फ़िज़िकली अपने आप को एक्टिव रखें, अपने वज़न पर कंट्रोल करें, डेली एक्सरसाइज या थोड़ी वॉक ज़रूर किया करें। इसके साथ मैं आपके साथ होम रेमेडीज़ शेयर करूँगी जो इंशाअल्लाह आपकी ये प्रॉब्लम को ठीक करेंगी। ठीक है, आप उनमें से कोई भी रेमेडी को फॉलो कर सकते हैं जो आपको आसानी से मिल जाएगी। अगर ये आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल शुरू हुई है तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी ये प्रॉब्लम काफ़ी पुरानी है ना, तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो आपके सिम्टम्स में आपको आहिस्ता आहिस्ता फ़र्क महसूस होना शुरू होगा, लेकिन इसको बिल्कुल ठीक होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आइए अब चलते हैं होम रेमेडीज़ की तरफ जो आपको इस्तेमाल करनी है। ठीक है, कुछ चीज़ें आपको ऐसे बताऊंगी जो आपने एक दिन छोड़ के एक दिन लेनी है, और एक चीज़ ऐसी भी बताऊंगी जो आप डेली ले सकते हैं। तो इसको ध्यान से नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले जो आपको अपनी डाइट में, खुराक में शामिल करना है ना, वो है काले चने।
काले चने होते हैं उसको आपने भिगो लेना है, भीगे हुए आपने काले चने इस्तेमाल करने हैं। यकीन मानिए काले चने बेहद फ़ायदेमंद है, इसको अपनी खुराक में इसे सालन के तौर पे भी इस्तेमाल किया कीजिए। इसमें फाइबर, प्रोटीन, कैल्शियम पाई जाती है, एंटीऑक्सीडेंट से ये भरपूर होते हैं। इसलिए आप 2 चाय के चम्मच काले चने लो, 2 चाय के चम्मच काले चने लेकर एक बाउल में रखो और उनको अच्छी तरह से धो लो। धोकर आप इसमें पानी डाल दो, इतना पानी डाल दो कि ये ना अच्छी तरह उसमें भीग जाए। आधा कप पानी डाल दो और सुबह उठकर आपने सबसे पहले तो इस भीगे हुए चनों का पानी नहार मुँह खाली पेट इन चनों का पानी पीना है और सुबह तक ये चने काफ़ी हद तक नरम हो जाएंगे। तो आपने इसको आहिस्ता आहिस्ता चबा चबा कर खाना है। जो कमज़ोर मैदे वाले लोग हैं उन्हें शायद ये जल्दी हज़म ना हो, उन्हें प्रॉब्लम हो सकती है, तो बाकी लोग इसको चबा चबा कर अच्छी तरह खाएं। 2 चम्मच नहीं तो 1 चाय के चम्मच से शुरू कर लो। 1 चाय का चम्मच चनों को भिगो कर रखो, आहिस्ता आहिस्ता इसको 2 तक ले जाओ, 3 तक भी ले जा सकते हो। इससे होगा क्या कि आपके जो नीज़ की, जोड़ों की प्रॉब्लम, घुटनों की प्रॉब्लम है वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। आपके जो जॉइंट की हेल्थ है वो भी बरकरार रहेगी। घुटनों का आजकल दर्द जो इतना हो रहा है सबको, जवानी में भी हो रहा है, वो भी ठीक हो जाएगा। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त है ये, आपके जोड़ों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। दूसरी चीज़ जो मैं अब आपको बताऊँ वो है मेथी दाना, जिसका मतलब मैं पहले भी बता चुकी हूँ। ठीक है, मेथी दाने ये भी आपकी जोड़ों की हेल्थ के लिए, सेहत के लिए, कार्टिलेज प्रोडक्शन के लिए, जिनका कार्टिलेज लेयर ही ख़त्म हो जाती है उसकी प्रोडक्शन के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। इसमें फ़ाइबर होता है और ये आपकी बॉडी में गैस को भी बाहर निकालता है और इसके अलावा आपका जो इम्यून सिस्टम है, ठीक है, वो भी इंक्रीज़ बूस्ट हो जाता है। आप 1 चाय का चम्मच मेथी दाना ले लो, 1 चाय का चम्मच मेथी दाना लो, उसमें आप आधा कप पानी डालो, उसको रात भर भिगो कर रखो। सुबह उठकर आपने खाली पेट पानी पीना है और मेथी दाना को भी आप चबा चबा कर खाओ। लेकिन अगर आप मेथी दाना नहीं खा पाते ना, आपको चबाने में, खाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप ऐसा करो, जो खाना वगैरह बनाओगे ना, सब्ज़ी वगैरह के तौर पे इसको इस्तेमाल कर लो, सब्ज़ी में डाल के खा लो। अब ये 2 चीज़ें जो हो गई, काले चने और जो मेथी दाना वाली जो बताई, इनको आपने दोनों को एक ही दिन इस्तेमाल नहीं करना, दोनों में से एक रेमेडी इस्तेमाल करें, लेकिन एक दिन छोड़कर। ठीक है, तो अगर आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं कि एक दिन चने ले लो, एक दिन आप मेथी दाना इस्तेमाल कर लो। ठीक है, आप ऐसे कर लेना, तो दोनों की जो अफादियत है ना आपकी बॉडी में, दोनों की अफादियत आ जाएगी। एक दिन काले चने, एक दिन मेथी दाना। अब मैं आपको एक और रेमेडी बताऊं जो आप रोज़ाना ले सकते हैं, वो है हल्दी वाला दूध। मुझे कमेंट भी रिसीव हुआ था कि हल्दी वाले दूध के मुतालिक बताइए, तो मैं आपको बताती चलूँ, हल्दी वाला दूध भी आपके जॉइंट पेन के लिए, ठीक है, आपके ये जो जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। ये आपकी जोड़ों के दर्द को ठीक करेगा, इसमें एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं और ये बहुत सारे दर्दों से भी आपको बचाएगा। तो आप हल्दी वाला दूध या तो रात को, बल्कि शाम के बाद या रात को लाजमन इस्तेमाल करें। करना क्या है, 1 गिलास दूध लेना है, 1 गिलास दूध में आप आधा चाय का चम्मच हल्दी, छोटा चाय का चम्मच है ना, वो ऐड करो। लेकिन आपने बाज़ार की हल्दी इस्तेमाल नहीं करनी, खुद हल्दी लाओ, गांठ वाली जो हल्दी होती, खालिश हल्दी लाओ, उसको अच्छी तरह धोकर खुद खुश्क करके पीसो, ताकि पता हो उसमें कोई केमिकल नहीं है, कोई गंदगी नहीं है, तो तब ये आपको अच्छा फ़ायदा देगी। वरना जब मार्केट की हल्दी इस्तेमाल करोगे ना, जो 2 नंबर होती, खालिश बिल्कुल नहीं होती, वो आपका जो सांस की में प्रॉब्लम ला सकती है, सांस का जो सिस्टम है उसको ख़राब कर सकती है। इसलिए हल्दी को घर में लाकर बनाइए, पीसिए और आधा चाय का चम्मच हल्दी का इस्तेमाल करें। एक और चीज़ आपने इसमें इस्तेमाल करना है, जो दूसरी चीज़ आपने इसमें इस्तेमाल करनी है वो है काली मिर्च। ये तो हर घर में मौजूद होती है ना, तो सिर्फ 1 चुटकी आपने इसमें काली मिर्च ऐड करनी है और ये आपका हल्दी वाला दूध तैयार है। आपने इस दूध को इस्तेमाल करना है। काली मिर्च आपकी बॉडी में जो मेटाबॉलिक रेट होता है, हज़म होने के निज़ाम को बढ़ाएगी, ठीक है, और ये आपको जो गैस का प्रॉब्लम है उसको भी ठीक करेगी। इस दूध को आपने सुबह टाइम नहीं पीना, या तो शाम के बाद पी लीजिए, मगरिब के बाद इस्तेमाल करें, और या रात को सोने से पहले। ये तीनों रेमेडीज़ बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत इफ़ेक्टिव हैं, ये आपको बेहद फ़ायदा देंगी, तो आप इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। आप दूध के साथ सुबह टाइम चने का इस्तेमाल कर सकते हैं, रात को दूध पी लें, शाम को दूध पी लें, या सुबह मेथी दाना लिया है तो शाम को दूध पी लें, ठीक है। तो अब मैं आपको बताती चलूँ,
इसके अलावा आप एक और आपको तरीका, जैसे आपकी जो जॉइंट की घुटनों का जो दर्द है, जोड़ों का जो दर्द है, जोड़ों में से जो आवाज़ आती है वो ठीक हो सकती है। इसके लिए आपने, अगर आपके जोड़ों में स्वेलिंग हो गई है या चटकने की आवाज़ आती है ना, तो आपने अपने राइट हैंड की जो सेकंड वाली फिंगर है उसका आप देखो, जो फर्स्ट जोड़ है आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो, इसको आपने चारों तरफ से दबाना है। ठीक है, 2-3 मिनट के लिए आपने इसको दबाते रहना है। ठीक है, चारों तरफ से इसको आपने स्टिमुलेट करना है। इससे होगा क्या, आपके जॉइंट में आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है ना वो इंक्रीज़ हो जाएगी, आपका सूजन कम होना शुरू हो जाएगी, आपके चलने फिरने की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। तो आपने दरमियान वाली मिडल फिंगर के दरमियान वाले जॉइंट को दोनों हाथों पे, आप नहीं, राइट से शुरू करो फिर लेफ़्ट पे करो 2 से 3 मिनट के लिए। ठीक है, आपने इसको लाजमन करना है और इंशाल्लाह आपको इससे भी काफ़ी हद तक आफाका मिलेगा। ये तो आप चलते फिरते आराम से बैठकर भी कर सकते हो 2 से 3 मिनट के लिए। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ, ये होते हैं प्रेशर पॉइंट। ये प्रेशर पॉइंट बेहद फ़ायदेमंद होते हैं। अगर इसको आप मसाज करते हो, इसको दबाते हो, इसकी एक्सरसाइज करते हो तो ये भी आपको बहुत फ़ायदा देती है। आपने इसके लिए करना क्या है, एक और पॉइंट बता दूं, जो थर्ड फिंगर का नेल की दोनों साइडें हैं ना उनको दबाना है आपने। सामने स्क्रीन पर भी आप देख सकते हो। तो डेली आपने मिडल फिंगर पे 2 से 3 मिनट लगाने हैं और इसी तरह 2 मिनट आपने जो रिंग फिंगर होती है उसके नेल के दोनों तरफ इसको दबाना है बार बार। ठीक है, 2 से 3 मिनट के लिए लाजमन दबाएं। रोज़ाना अपने लिए 5 से 10 मिनट निकालें और ये काम करें। इंशाल्लाह आपको चटकने की आवाज़, कट की आवाज़ ठीक हो जाएगी। एक माह इसको आजमाइए, फिर देखिएगा, ये पूरा प्रोसेस को फॉलो करें और इसको फिर आप अपने एक्सपीरियंस को शेयर कीजिएगा। तीनों होम रेमेडीज़ को आप फॉलो कर सकते हो। दूध को रात को पी लीजिए और एक दिन चने, एक दिन दूध, एक दिन मेथी दाना, एक दिन दूध। दूसरी बात, पानी को जब भी पीना है बैठकर पीना है, 3 सांस में बिस्मिल्लाह के साथ पीजिए। सुन्नत भी हो जाएगी अदा और आपकी हेल्थ भी बरकरार रहेगी। और ये छोटी छोटी अगर टिप्स को आप फॉलो कर लेते हो ना तो आपको दवाइयों पे खर्चा नहीं करना पड़ेगा। बस ये थोड़ी सी टिप्स हैं जिन्हें आपने, कुछ एहतियात है जिसे आपने करनी है, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको हमारी बातें समझ आई हों, आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। इजाज़त चाहूँगी, अल्लाह हाफ़िज़।